8544 166 8544 166। ख़त्म है इस फीमेल पे। इतनी सिल्की, इतनी सॉफ्ट फीमेल, इतनी सिल्की। मेरे ख्याल से सब बर्ड्स में ऐसी सिल्की और सॉफ्ट फीमेल नहीं आई। बहुत ही खूबसूरत वाइट फ्लाइट के साथ चेकेट फीमेल है। फर चेक करें कितना खूबसूरत है। वाइट बीक में, खूबसूरत आँखों में, माशाल्लाह क्या कमाल, क्या कमाल फीमेल है जी। मुझे बहुत पसंद है। हैंडलिंग में बहुत ज़बरदस्त है। वैसे तो सारे बर्ड भी अच्छी हैं, लेकिन ये काफ़ी सिल्की और सॉफ्ट है, इस वजह से शायद मुझे ज़्यादा पसंद आ रही है। और माशाल्लाह से कमाल फीमेल है। मज़ा आएगा आप दोस्तों को। शुक्रिया।